अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, केम छो मेरे प्यारे दोस्तों। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बहुत मज़े में होंगे। तो आज हम बनाने वाले हैं आयुर्वेदिक चाय जो आपको सर्दियों की हर बीमारी से बचाए। तो चलिए हम इस चाय की रेसिपी को बनाना सीख लेते हैं। इसी तरह की और भी मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब का लाल बटन ज़रूर दबाएँ और साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी, वो भी फ्री में। तो यहाँ पर जिसके लिए हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं जो हम चाय में ऐड करेंगे। तो यहाँ पर एक दालचीनी का टुकड़ा है, इसी के साथ हमने यहाँ पर छोटा सा टुकड़ा लिया है अदरक का, और यहाँ पर हमने 2 छोटी इलायची ली है, 3 हमने यहाँ पर लौंग लिए हैं, और यहाँ पर हमने 2 से 3 छोटे छोटे फूल लिए हैं जावित्री के। तो यहाँ पर इनको हम अब पीसेंगे, जिसके लिए हमने यहाँ पर एक मामजिस्ता लिया है। तो हमारे यहाँ पर इसको मामजिस्ता कहते हैं, आपके यहाँ पर क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप किसी भी भारी चीज़ से इसको पीस सकते हैं। तो यहाँ पर इसमें हम 2 छोटी इलायची जो हमने ली है वो डाल देंगे, लौंग इसमें ऐड कर देंगे, इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे जावित्री, और साथ ही साथ इसमें हम डाल देंगे यहाँ पर दालचीनी का टुकड़ा। अभी यहाँ पर हम इसमें अदरक ऐड नहीं करेंगे, उसको हम बाद में ऐड करेंगे, पहले इनको हम यहाँ पीस लेंगे। तो यहाँ पर हमने हल्का हल्का सा इसको दरदरा सा कोट लिया है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे यहाँ पर अदरक, और इसको भी हम यहाँ पर अच्छा सा कोट लेंगे। तो हमने यहाँ पर अदरक को भी हल्का सा फोल्ड लिया है। अब इसके बाद हम पानी गर्म करेंगे। तो ये हमारा मग है जिसके हिसाब से हम चाय बना रहे हैं, तो इसी हिसाब से आप भी इसी तरह से क्वांटिटी लीजिएगा। इसके लिए हमने यहाँ पर एक चाय का पतीला लिया है, तो हम ये सारा पानी इसमें ऐड करेंगे। इसके बाद इसमें हम ऐड कर देंगे जो हमने मसाले पीसे थे, वो इसमें ऐड करेंगे सारे, अदरक वगैरह जो दालचीनी है सब इसमें ऐड कर देंगे। इसके साथ इसमें हम डाल देंगे यहाँ पर 1 छोटी चम्मच चाय की पत्ती, यानी चाय टी लीव्स। और अब इसको हम 4 से 5 मिनट तक के लिए पकाएंगे, जिससे कि अदरक और जितने भी हमारे मसाले हैं उनका जो रस है वो अच्छी तरह से हमारा पानी में मिल जाए। तो हमें यहाँ पर 5 मिनट हो चुके हैं और हमारी जो चाय है अच्छी तरह से पक चुकी है। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे 1 छोटी चम्मच के करीब चीनी, और इसको यहाँ पर हम 2 मिनट के लिए और पका लेंगे चाय को। तो 2 मिनट के बाद हमारी जो चाय है अच्छी तरह से पक चुकी है। अब इसको हम स्ट्रेन करेंगे। स्ट्रेनर में हम सारी चाय की जो हमारी चाय छान लेंगे। तो यहाँ पर हमारी आयुर्वेदिक चाय बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। नज़ला हो या खांसी, सभी का रामबाण इलाज है ये। इसको आप घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमारी इस आयुर्वेदिक रेसिपी का फ़ायदा उठाइए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी है। तो तब तक के लिए मैं आपसे अलविदा लेता हूँ और जल्दी लौटूंगा एक और नए वीडियो के साथ। जब तक खुश रहिए, मज़े में रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।